अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, जनाब सब लोग कैसे हैं जी। मैं उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे। मैं हूँ जनाब हाफिज़ उमर, नूरानी ऑटोज़, बिलालगंज, लाहौर। लो जनाब, आज हमारे पास क्या आया नया जो हम आपको वीडियो में दिखाएंगे इंशाल्लाह। अभी अभी वीडियो शुरू करते हैं। आज जी हमारे पास बिल्कुल फ्रेश एक इंजन आया जनाब। ये है लियाना का इंजन, स्विफ्ट वाला। इसकी क्वालिटी क्या है अभी मैं दिखाऊंगा वीडियो में। ये एक बिल्कुल फ्रेश ही पीस अभी पहुंचा है माल। मैं चलो वीडियो बना के डाल दिया जाए भाइयों को, जो मेरे व्यूअर्स हैं वो सबको दिखाई जाए वीडियो जनाब। वीडियो की जनाब ख़ास बात मैं अभी बाद में एंड पे बताऊंगा। देखिए जी कंडीशन चेक कर इंजन की, हर लिहाज से ज़बरदस्त जनाब पीस है। वीडियो जनाब पूरी देखा करें जनाब। चैनल को जनाब सब्सक्राइब कर लिया करें, बेल आइकन का बटन दबा दिया करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आपको मिल सके जनाब बआसानी। ये देखिए ये है क्रैंक सेंसर इसका, और ये है इसका केम सेंसर। ये आई असेंबली है, बहुत ही ठीक पीस है, ज़बरदस्त पीस है। पानी वाली जगह चेक करें, बिल्कुल वाइट है जनाब, अनटीक पीस। और इस वीडियो क्यों बनाई गई ये भी मैं बताऊंगा आपको वीडियो में। सारा सामान तकरीबन जनाब साथ लगा। ये हेड असेंबली मेरे पास मुकम्मल आई है। इंजेक्टर साथ, ये देखिए जी 1 2 3 4 ये चारों इंजेक्टर लगे हुए हैं इसके। पीछे इसका पानी वाला कुप्पा लगा हुआ है, देखिए जी बिल्कुल साफ़ सुथरा वाइट है। ये इसका EGR वाल है, ये इसका फैंस भी लगा हुआ है जनाब। जनाब ज़बरदस्त असम्बली, बहुत ही प्यारा पीस, अंटीक जनाब। इसकी क्वालिटी क्या ये अभी मैं बताऊंगा बाद में आपको। फ्रंट से देखिए जी, घुमा भाई इसको, उधर घुमा उधर घुमा उधर घुमा, ये इधर कर, ये इधर कर दो। ये देखिए जनाब, इसको घुमा के मैं सामने फ्रंट से ले आऊँ। फ्रंट पे देखिए जी बहुत काबिल जर्मन जबानी पीस है जनाब, बहुत ही प्यारा पीस। वीटेक वाला होता है ये, जबान से जो आता है जनाब। वीडियो मैंने सारी की आपको दिखा दी है। अभी इसका रह गया जनाब सिर्फ ढक्कन खोलने वाला। ढक्कन खोले भाई, बिस्मिल्लाहिर्रहमान। ढक्कन खोल के दिखाएंगे आपको जनाब वीडियो में। माशाल्लाह जी बिल्कुल जनाब वाइट पीस है ढक्कन खोलने के बाद। और इसकी क्वालिटी क्या है, ढक्कन बंद कर दो भाई। अब ये हेड असेंबली आई है इसको घुमाया अभी तक मेरे करें इसको दोबारा, नहीं इसको इस तरह ऐसे करें, ऐसे घुमाया ज़रा। ये देखें जी, ये जनाब ये क्वालिटी है इसकी। ये है M15 1500 वाली जर्मन असेंबली आ चुकी है जनाब नूरानी ऑटोज़, बिलालगंज, लाहौर में मेरे भाई। बहुत ही प्यारा पीस, ज़बरदस्त पीस जनाब आया है नूरानी ऑटोज़, बिलालगंज, लाहौर में जनाब। कीमत क्या है, कीमत प्राइस इसकी अक्सर लोग भाई हमें तो कीमत वीडियो में कीमत हम नहीं बता सकते, क्योंकि हम वो नहीं करते कि आज की ये कीमत है कल की ये कीमत होगी। नहीं भाई, मेरा मोबाइल नंबर है 03004247 832। इसी नंबर पर जनाब मेरा व्हाट्सएप नंबर है। आप जनाब रब्ता फरमा सकते हैं मेरे मोबाइल पे, मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज छोड़ सकते हैं, मैं आपको जवाब दूंगा इंशाल्लाह। M15 वाली असम्बली बिल्कुल ब्रांड न्यू पीस आ चुका है नूरानी ऑटोज़, बिलालगंज, लाहौर में। अंटीक चीज़ आपको मैंने वीडियो में सारा दिखा दिया। इसकी कंडीशन क्या है, ज़बरदस्त कंडीशन है। और इंशाल्लाह ताला मुनासिब कीमत ली जाएगी। ज़्यादा पैसे हम चार्ज नहीं करते कस्टमर से, क्योंकि ज़्यादा पैसे चार्ज करने द्वारा कस्टमर नहीं गिना पाता। बिल्कुल जनाब मुनासिब कीमत। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।